आपके YouTube न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें YouTube के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। अजमेर सीआरपीएफ ब्रिज के नीचे बोरिंग खोदते समय अचानक पाइपलाइन टूटने से पानी फैला। में इस भीषण गर्मी को देखते हुए पानी की समस्या को लेकर जनता परेशान। दूसरी ओर बिना बारिश के रोड पर 6 इंच तक पानी रोड पर फैला, नाले का रूप ले लिया। देर रात्रि में बोरिंग खोदते समय अचानक पाइपलाइन टूट गई, जिसके दुरुस्त करने के लिए नसीराबाद पीएचडी के कर्मचारी भी सूचना मिलते ही 3 घंटे मशक्कत करते रहे। सप्लाई बंद होने के बाद ही पाइपलाइन को दुरुस्त किया गया। सीआरपीएफ DC1 का ब्रिज के नीचे लाइन है। अभी हम सुबह मेट्रो कराने जा रहा था, जब देखा है पानी निकल रहा है, फिर किसी ने बंद करवाया, अभी बंद नहीं हुआ ये आए हुए हैं ठीक करने के लिए, लेकिन अभी ये बंद होगा जब भी ठीक होगा। पानी कितनी देर से फैल रहा है? हमारे को तो घंटा भर हो गया देखे हुए। अब तक कितना पानी फैल चुका होगा वैसे? अब भाई साहब इस बारे में तो मैं भी क्या बताऊँ कितना होगा, अभी यहाँ की टीम में आई हुई है, पता नहीं। ठीक है, ये कहाँ की घटना है वैसे? ये सीआरपी DC1 पुल के नीचे। आपका नाम बताओ। विजेंद्र यादव। पानी फैल रहा है काफ़ी टाइम से यहाँ पर। रात को इस पे बोरिंग वो आए थे, बोरिंग करने वाले। इन्होंने बोरिंग करने सोची, इसके नीचे पाइपलाइन थी, जो बोरिंग पाइपलाइन पे हो गई, जो लाइन फूट गई है रात को। कहाँ पे किस जगह घटना है? अब तक कितना पानी फैल चुका है यहाँ पर? सर रात भर चल रहा है, रात को वाल को बंद कर दिया था हमने, फिर सुबह वापस खुलवाया, वहाँ सिविल लाइन की सप्लाई के चक्कर में। अभी कितना पानी फैल चुका है यहाँ पर कम से कम अंदाजा? हाँ करीबन 1-1.5-2 अपने 6 इंची करीबन पानी बह रहा है। ये पूरे नाले चल रहे हैं एक तरह से पूरे? हाँ 6 इंची करीबन पानी बह रहा है। अभी तक टीम वगैरह आ चुकी है? हाँ टीम हमारी आ चुकी है नसीराबाद से ठीक करने, तो अधिकारी का आदेश होते ही हम इसको काम चालू करेंगे। बंद होते ही बाधा भी आ रही है, कुछ दिक्कतें आ रही है लोगों को आने जाने वालों को? हाँ रोड में पानी भरा हुआ, तो परेशानी तो सबको हो ही रही है। कितना खाली फैल चुका है रोड पे? हाँ कितना पानी आ चुका है रोड पे? यही कम से कम लाखों गैलन करीबन तो है ही है, 5-7 4-5 लाख। ठीक करने का क्या प्रोसीजर है? सर आगे से वाल बंद होते ही हम इसको चालू कर देंगे काम। कितनी टीम आई है आपकी? हमारे कम से कम 10-15 जने आए हुए हैं, 12 जने। ठीक है, आपका पूरा नाम बताइए। भगवान सिंह नाम है मेरा। जिला पुलिस अधीक्षक विकास शर्मा ने तंबाकू निषेध दिवस पर सभी थाना अधिकारियों को शपथ दिलवाई। विश्व तंबाकू निषेध दिवस के अवसर पर जिला पुलिस अधीक्षक कार्यालय में जिला पुलिस अधीक्षक विकास शर्मा द्वारा सभी थाना के थाना अधिकारियों और कर्मचारियों को तंबाकू निषेध की शपथ दिलवाई। मैं अपने पर्यावरण को तंबाकू उत्पादों के उपयोग से होने वाले दुष्प्रभाव से बचाने में योगदान करूंगा। जय हिंद। विश्व तंबाकू निषेध दिवस के इस अवसर पर मैं शपथ लेता हूँ कि मैं अपने जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार के तंबाकू उत्पादों का उपयोग या सेवन नहीं करूँगा। अजमेर जिला कलेक्टर सभागार में विश्व तंबाकू निषेध दिवस के अवसर पर एडीएम द्वारा समस्त कर्मचारियों और अधिकारियों को शपथ दिलवाई। 31 मई को संपूर्ण भारतवर्ष में तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। इसी क्रम में जिला कलेक्टर सभागार में विश्व तंबाकू निषेध दिवस के अवसर पर एडीएम द्वारा समस्त कर्मचारियों और अधिकारियों को शपथ दिलवाई गई। विश्व तंबाकू निषेध दिवस पर कलेक्टर में अधिकारियों ने ली शपथ। प्रेरित करूंगा। इसके अलावा मैं अपने पर्यावरण को भी तंबाकू उत्पादों के उपयोग से होने वाले मैं यह शपथ लेता हूं कि मैं अपने जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार के तंबाकू उत्पादों का उपयोग या सेवन आज वर्ल्ड नो टबैको डे है, 31 मई विश्व तंबाकू निषेध दिवस। तो उसके उपलक्ष्य में आज सभी सरकारी कार्यालयों में तंबाकू निषेध के लिए शपथ दिलवाई गई है सभी अधिकारी कर्मचारियों को।
और हमने भी अभी कलेक्ट्रेट सभागार के अंदर ADM साहब के निर्देशन में शपथ करवाई है और सभी कर्मचारियों को इसके लिए पाबंद किया है शपथ के द्वारा कि वे खुद भी इस तंबाकू का सेवन नहीं करेंगे और अपने आसपास वाले परिवार वालों को भी इसके लिए रोकेंगे और इसके लिए सबने प्रण लिया है। नगर निगम में वार्ड नंबर 1, 2, 3 के मनोनीत पार्षद के नेतृत्व में पट्टा वितरण के भ्रष्टाचार को लेकर क्षेत्रवासियों ने सौंपा ज्ञापन। अजमेर नगर निगम में व्याप्त भ्रष्टाचार व नादरशाही को लेकर राज्य सरकार द्वारा संचालित पट्टा वितरण व्यवस्था अधिकारियों की हठधर्मिता की भेंट चढ़ती जा रही है। अधिकारियों की लापरवाही और भ्रष्टाचार से परेशान वार्ड नंबर 1, 2, 3 के चुनिंदा क्षेत्रवासियों ने मनोनीत पार्षद अनवर खान कायम खानी के नेतृत्व में अतिरिक्त जिला कलेक्टर कैलाश चंद शर्मा को ज्ञापन सौंपकर पट्टा वितरण व्यवस्था को सुचारू करने की मांग की। जानकारी देते हुए राज्य सरकार द्वारा मनोनीत पार्षद अनवर खान कायम खानी ने बताया कि नगर बताइए आज किस विषय में आज आप लोग आज वार्ड नंबर 1, 2, 3 के लोग कलेक्टर साहब से मिलने आए हैं कि अजमेर नगर निगम में जो भ्रष्टाचार व्याप्त है, प्रशासन शहरों के संग अभियान में जो लोगों को पट्टे नहीं दिए जा रहे हैं। आज 6 से 8 महीने हो गए लोगों के फाइलें जमा हुए। कुछ लोगों को अपने चहेतों को तो उपकृत कर दिया, लेकिन उसी सेम खसरे में उन्हीं लोगों पर गलत नोटिंग करके जो भौतिक सत्यापन करने गिरदावर और चाहिए जाता है, वो अपनी मनमर्जी की गलत रिपोर्टिंग करके उन फाइलों को निरस्त कर रहा है। किसी पे ADA लिख रहा है, किसी पे कुछ लिख रहा है। इससे साफ झलक रहा है कि इसमें भ्रष्टाचार की बू आ रही है। प्रशासन शहरों के संग अभियान एक बहुत बड़ा अभियान है। पूरे राजस्थान में ज़रूरतमंद लोगों को पट्टा देने का राज्य सरकार की मंशा है। सब प्रत्येक व्यक्ति जो ज़रूरतमंद है उसको पट्टा मिले, लेकिन अजमेर नगर निगम का बोर्ड चाहता है कि सरकार की छवि धूमिल हो और लोगों को पट्टे नहीं मिले, जबकि सरकार की मंशा क्लियर है कि सबको पट्टे दे दिए जाएं। कलेक्टर साहब से मिलने आए थे, कलेक्टर साहब कहीं मीटिंग में पधारे हुए हैं, ACM साहब से मिले हैं, उनको सारी चीज़ों से अवगत करा दिया गया है। साहब ने हमें आश्वस्त किया कि आप सभी को शीघ्र ही पट्टे दिए जाएंगे, नियमानुसार कार्रवाई करके आपको पट्टे हाजिर होंगे। ये वार्ड नंबर 1, 2, 3, 80, 79 इन सभी वार्डों के चुनिंदा लोग हैं, क्योंकि वहाँ मजदूर वर्ग के लोग रहते हैं। सभी आ नहीं पाते हैं। एक दिन खराब करना मतलब उनको 1000 रुपये का नुकसान होता है, जबकि ये लोग नगर निगम में 20 चक्कर काट चुके हैं, उनके ऊपर जून नहीं रह रही है। आज मजबूरन हम सभी को चुनिंदा लोगों को कलेक्टर साहब से मिलने आना पड़ा। आपका परिचय? मनोहर खान कायम खानी, मनोनीत पार्षद। केंद्र सरकार के 8 साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने योजनाओं के लाभार्थियों से संवाद किया। कार्यक्रम जवाहर रंगमंच में आयोजित किया गया। करता है ये मत सोचिए कि मोदी दौड़ता है, ये सब तो 130 करोड़ देशवासियों की कृपा से हो रहा है, आशीर्वाद से हो रहा है, उनकी बदौलत हो रहा है, उनकी ताकत से हो रहा है। हो गया बस बताओ। परिवार के सदस्य के तौर पर मैंने कभी भी अपने आप को उस पद पर देखा नहीं, कल्पना भी नहीं की है और आज भी नहीं कर रहा हूं कि मैं कोई प्रधानमंत्री हूं। जब फाइल पर साइन करता हूं, एक जिम्मेवारी होती है, तब तो प्रधानमंत्री की दायित्व के रूप में मुझे काम करना होता है, लेकिन उसके बाद फाइल जैसी चली जाती है, मैं प्रधानमंत्री नहीं रहता हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ 130 करोड़। प्रधानमंत्री आवास योजना मिल गया तो बच्चों को पढ़ाई की भी सुविधा हो गई होगी, आराम से पढ़ सकोगे। हाँ सर। घर में काम में मदद करते हैं, पढ़ने नहीं गए तो? हाँ सर करते हैं। हाँ सरकारी स्कूल में पढ़ाई जाए छे सर, अपने बहुत बढ़िया लागे छे, सुविधा होवे छे। नमस्ते नरेंद्र मोदी साहब, नमस्ते। साथी जी कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ साहब, मेहरबानी साहब, आपका शुक्रिया। लद्दाख में मौसम कैसा है? अभी तकरीबन आज योजनाओं को बनाने में आप लोगों की भागीदारी ना के बराबर होती थी, लेकिन प्रधानमंत्री जी आपने जब से देश का नेतृत्व संभाला है उसके बाद से हमेशा आपका प्रयास रहा है कि लोगों से सीधा संवाद स्थापित करके और उनकी आकांक्षाओं के अनुरूप योजनाओं को आकार दिया जाए। सरकार और समाज का ये जुड़ाव एक नए परिवर्तन की इमारत लिख रहा है। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज फिर से माननीय प्रधानमंत्री जी सही नहीं होती थी, हमारे पास अंगाई भी नहीं होती
अभी आपके सरकार की किन योजनाओं का लाभ मिला? हमें बहुत बड़ी मिला सर, आपकी मेहरबानी से, आपके गवर्नमेंट की मेहरबानी से शुक्रिया अदा करता हूँ। हमको जल जीवन मिशन से हमको मिला है PMYG का स्कीम से हमको घर बनाने का मौका मिला। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। पहले जिस मकान में रहते थे, माननीय प्रधानमंत्री जी, अब ताशी टुडू जी से पोटेंशियल भी है और हम परफॉर्मर भी है। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं भी मान रही हैं कि भारत में गरीबी कम हो रही है, लोगों के पास सुविधाएं बढ़ रही है। इसलिए अब भारत को सिर्फ अपने लोगों की आवश्यकताएं पूरी नहीं करनी है, बल्कि लोगों की जागी हुई आकांक्षाओं को भी हमें पूरा करना है। चोरों के हौसले लगातार बुलंद, चोर अब घरों के बाद स्कूलों को भी निशाना बनाने लगे। क्रिश्चियनगंज थाना क्षेत्र के माकड़वाली गांव स्थित राजकीय माध्यमिक विद्यालय के कंप्यूटर लैब से लाखों रुपए का माल लेकर फरार हो गए। शहर में चोरों के हौसले इतने बुलंद है कि अब वह घरों के बाद भी स्कूलों को निशाना बनाने लगे हैं। क्रिश्चियनगंज थाना क्षेत्र के माकड़वाली गांव स्थित राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में सोमवार रात चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया, जिसमें कंप्यूटर लैब से एक कंप्यूटर सेटअप, 2 LED टीवी, CPU समेत अन्य इलेक्ट्रॉनिक सामान लेकर फरार हो गए, जिनकी कीमत लाखों रुपए। चोरी की जानकारी सुबह भाईजी के स्कूल पहुंचने पर लगी। जानकारी देते हुए शाला प्रधान कमला बारूपाल ने बताया कि क्रिश्चियनगंज थाने में चोरी की लिखित शिकायत दर्ज करवाई गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जी मैम, कौन सी स्कूल है और क्या घटना हुई? ये राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय माकड़वाली है, जो माकड़वाली गांव में स्थित है। और यहाँ पे कल 30 तारीख को सुबह हमारे जैसे बाईजी आती है, जो पोशार में बाईजी है उनको रखा हुआ है हमने, और वो आती है पौधों में पानी वानी डालने, तो उसने जैसे ही देखा तो कंप्यूटर लैब का ताला उसको टूटा हुआ दिखा, कुंडी कटी हुई है। तो उसने तुरंत प्रभारी को फ़ोन किया, तो हम लोग मौके वारदात यहाँ पहुँचे और देखा हमने गेट खोल के, तो हमारे उसमें एक तो कंप्यूटर था और प्रिंटर था और उसका जो राजस्थान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के आह्वान पर 31 मई को संपूर्ण पेट्रोल पंप कर्मियों द्वारा मांगे पूरी नहीं होने के कारण कंपनी से पेट्रोल डीजल की खरीद नहीं की गई। राजस्थान पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन द्वारा अपनी विभिन्न मांगों को लेकर कुछ दिनों पूर्व अजमेर जिला कलेक्टर को पेट्रोलियम मंत्रालय के संबंध में एक ज्ञापन सौंपा था, जिसमें अपनी विभिन्न मांगों को लेकर उन्हें पूरा नहीं करने की मांग की गई। इसी के क्रम में राजस्थान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन अजमेर द्वारा 31 मई को पेट्रोल कंपनियों से किसी प्रकार का डीजल पेट्रोल की खरीद नहीं की गई। जानकारी देते हुए अजमेर डीलर पेट्रोलियम एसोसिएशन के सेक्रेटरी दीपक भट्ट ने बताया कि 1917 से डीलर का कमीशन नहीं बढ़ाया गया और सरकार द्वारा 6 महीने में कमीशन बढ़ाने की बात की गई, लेकिन कमीशन नहीं बढ़ाया जा रहा, वहीं खर्चे दुगुने हो गए और कमीशन में बढ़ोतरी नहीं हो पा रही। इसी के कारण एक दिवसीय सांकेतिक हड़ताल की गई, जिसके तहत रात्रि 8 से 11 बजे तक पेट्रोल बिक्री पर प्रतिबंध लगाया गया। पेट्रोल जो बंद का है सर, क्या है सर? मैं दीपक ब्रह्मावर, सेक्रेटरी अजमेर जिला पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन बोल रहा हूँ। और हमने ये आह्वान किया है आज का हमारा बंद का, ये पार्शियल बंद है। हमने जो आह्वान दिया है उसके अंदर ये है कि हमने पेट्रोल डीजल डिपो से नहीं उठाएगा कोई भी डीलर, इस चीज़ का आह्वान दिया है। तो हम कंपनी से कोई भी पेट्रोल डीजल का उठाव आज के तारीख में नहीं कर रहे हैं। बाकी हमारे पंप सुचारू रूप से चल रहे हैं और हमारे पास में स्टॉक है और हम बेच रहे हैं। सिर्फ विरोध स्वरूप हम शाम को 8 से 11 ये जो 24 प्रदेश हैं जिन्होंने हड़ताल का आह्वान किया, हम विरोध स्वरूप अपना रात को 8 से 11 पेट्रोल पंप की लाइटें बंद। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपके यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत। मिलते हैं कल नए बुलेटिन के साथ।